हेलो गर्ल्स, सो नाउ लेट्स डिस्कस द नेक्स्ट एक्सरसाइज, दैट इज़ इनडिटर्मिनेंट फॉर्म्स ऑफ द टाइप 0 to the power 0, 1 to the power infinity, इन्फिनिटी टू द पावर 0. इन द बिगिनिंग ऑफ द चैप्टर वी हैड डिस्कस्ड व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ इनडिटर्मिनेंट फॉर्म्स, एंड नाउ वन बाय वन वी आर डिस्कसिंग द various types and how to solve the questions related to these. So you remember in your previous starting lectures, if a form becomes 0 by 0 form or infinity by infinity form, then we solve the question by L'Hopital rule, that is L'Hospital rule that you say. So now let's come to the next indeterminate form, that is 0 to the power 0, 1 to the power infinity, infinity to the power 0. Now the question is how to solve such questions. So here, to evaluate limit x tends to a fx to the power gx when limit of fx as x tends to a is 0, which is equal to limit of gx as x tends to a, or if limit of fx as x tends to a is equal to 1, limit of gx as x tends to a is infinity, or limit of fx as x tends to a is infinity and limit of gx as x tends to a is 0, then we have the following method. So here what we observe is that suppose we have this function limit of fx to the power gx where x tends to 0, x tends to a. So fx is a function, gx is a function. Now if you consider the first case, when limit of both fx and gx as x approaches a is 0, then it becomes what form? 0 to the power 0 form. In the second part, if you have limit of fx as x approaches a is 1 and limit of gx as x approaches a is infinity, then what does this limit becomes? It becomes 1 to the power infinity. And in the third case, limit of fx as x approaches a is infinity and limit of gx as x approaches a is 0, then it becomes which form? Infinity to the power 0. So, in either of these three cases, there is one standard method that we follow to solve the questions. So, what we do is, we suppose y is equal to fx to the power gx. जिस फंक्शन की लिमिट निकालनी है, fx की टू द पावर gx की लिमिट निकालनी है एज x अप्रोचेज है, तो हमने क्या किया, y इज इक्वल टू fx टू द पावर gx कर दिया. अब जब भी ऐसी सिचुएशन होती है तो हम क्या करते हैं, वी विल टेक लॉग ऑन बोथ द साइड्स. तो लॉग टेकिंग लॉग ऑन बोथ द साइड्स, वी गेट लॉग y इज इक्वल टू लॉग ऑफ एफ एक्स टू द पावर जी एक्स. दिस इंप्लाइज लॉग वाई क्या हो जाएगा. अब हमें पता है लॉग की प्रॉपर्टी क्या होती है, लॉग ए टू द पावर बी क्या होता है, इट इज बी लॉग ए. तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, लॉग एफ एक्स टू द पावर जी एक्स विल बिकम जी एक्स लॉग एफ एक्स. तो दैट मीन्स लॉग वाई इट इज इक्वल टू जी एक्स इंटू लॉग एफ एक्स. नाउ we will take limit x tends to a on both the sides. Next step mein limit x tends to a on both the sides. So this becomes limit of log y as x approaches a, it is equal to limit of gx into log fx as x approaches a. This is your first equation. Now
अब हम क्या करेंगे, नाउ लिमिट ऑफ जी एक्स इंटू लॉग एफ एक्स टेक्स द फॉर्म 0 इंटू इन्फिनिटी. यस, सो लिमिट ऑफ जी एक्स इंटू लॉग एफ एक्स टेक्स द फॉर्म 0 इंटू इन्फिनिटी एंड हेंस कैन बी इवेल्युएटेड एज एक्सप्लेन इन प्रीवियस एक्सरसाइजेस. सो दैट मीन्स वॉट यू आर ट्राइंग टू डू इज यू आर ट्राइंग टू रिड्यूस द फंक्शन इंटू द प्रीवियस इनडिटर्मिनेंट फॉर्म्स, दैट इज 0 इंटू इन्फिनिटी फॉर्म. So these are the steps. That means you will take log on both the sides and you get equation 1. Now, suppose, अब आप क्या करोगे, क्योंकि limit of gx into log fx as x approaches a, अब ये फिर 0 into infinity form बनेगा, तो अब आप इसको, you can solve it using the previous lectures that we have studied. अब suppose, आपने इसकी limit निकाली, तो इसकी लिमिट सपोज आ रही है इक्वल टू एल. ठीक है, ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस एंड अदरवाइज क्वेश्चन से द थिंग्स विल बिकम मोर क्लियर. नाउ सो दैट मीन्स सपोज लिमिट ऑफ राइट हैंड साइड ऑफ वन, सपोज वो हमारी एल है. सो दैट इज लिमिट ऑफ जी एक्स इंटू लॉग एफ एक्स एज एक्स अप्रोचेज ए, इट इज इक्वल टू एल. देन बाई इक्वेशन वन, लिमिट ऑफ लॉग वाई एज एक्स अप्रोचेज ए क्या हो जाएगा, इक्वल टू एल. अब आप इंटरचेंज कर सकते हो लॉग और लिमिट को, तो दिस इम्प्लाइज लॉग ऑफ लिमिट वाई एज एक्स अप्रोचेज ए, इट इज इक्वल टू एल. दिस इम्प्लाइज लिमिट ऑफ वाई एज एक्स अप्रोचेज ए क्या हो जाएगा, ई टू द पावर एल, लॉग की प्रॉपर्टी, e to the power l. This implies अब y की वैल्यू सब्सटीट्यूट की, तो y की वैल्यू क्या है, fx to the power gx. So this implies limit of fx to the power gx as x approaches a, it is equal to e to the power l. Right? So, this is your way to solve the indeterminate forms of the type 0 to the power 0, 1 to the power infinity, infinity to the power 0. Now, let's come to the questions. Question is, evaluate limit of 1 by x square to the power tan x as x approaches 0. So now how do we solve this? So see, this question is of what form? 1 by x square as x approaches 0 is infinity, tan 0 would be 0. So it is of the form infinity to the power 0. Dekh lo, 1 by x square as x tends to 0 kya hai? Infinity. Tan 0 kya hai? 0. So infinity to the power 0 form hai. Ab humne abhi padha hai, agar ye infinity to the power 0 type ka ho, to hum kya karenge? हम y को लेंगे, y इज इक्वल टू 1 बाय x स्क्वायर टू द पावर tan x. तो टेकिंग log ऑन बोथ द साइड्स नेक्स्ट स्टेप था. तो log y क्या आया, log y it is equal to log of 1 by x square to the power tan x.
दिस इम्प्लाइज लॉग वाई किसके इक्वल है? इट इज इक्वल टू टैन एक्स लॉग वन बाय एक्स स्क्वायर. वाई? बिकॉज ऑफ प्रॉपर्टी ऑफ लॉग. तो लॉग वाई किसके इक्वल हुआ? टैन एक्स इंटू लॉग वन बाय एक्स स्क्वायर. फिर से अगर आपको याद हो, आपने लोअर क्लासेस में पढ़ा है, लॉग ऑफ ए बाई बी क्या होता है? लॉग ए माइनस लॉग बी. तो हमने वो अप्लाई किया. तो लॉग वाई क्या हो गया? इट इज़ इक्वल टू टैन एक्स इंटू लॉग वन माइनस लॉग एक्स स्क्वायर. अब लॉग वन क्या होता है? ज़ीरो. तो ये किस में रिड्यूस हो गया? लॉग वाई इट इज़ इक्वल टू टैन एक्स इंटू ज़ीरो माइनस लॉग एक्स स्क्वायर. अब लॉग एक्स स्क्वायर क्या हुआ? फिर से लॉग की प्रॉपर्टी, लॉग एक्स स्क्वायर विल बी टू लॉग एक्स. तो दैट मीन्स लॉग वाई इट इज इक्वल टू टैन एक्स इंटू माइनस टू लॉग एक्स. सो दैट मीन्स लॉग वाई इट इज इक्वल टू माइनस टू टैन एक्स लॉग एक्स. नाउ टेक लिमिट. कौन सी लिमिट लोगे आप? ऑन बोथ द साइड्स एक्स टेंड्स टू जीरो. लिमिट एक्स टेंड्स टू जीरो ऑफ लॉग वाई किसके इक्वल आएगा? माइनस टू तो कॉन्स्टेंट है, तो बाहर लिख लिया माइनस टू लिमिट टेन एक्स इंटू लॉग एक्स एज एक्स टेंड्स टू जीरो. अब ये फंक्शन किस टाइप का है? ये लिमिट किस टाइप की है? तो अब आप देखो tan x as x tends to 0 क्या है? 0. log x as x tends to 0 would be infinity. So that means, ये आपको पता ही है ना? तो that means ये किस क्या फॉर्म बना? 0 into infinity form. So अब आप क्या करोगे? 0 into infinity form को रिड्यूस करो, या तो 0 by 0 फॉर्म में या इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी फॉर्म में. तो कैसे किया? आपको क्या दिख रहा है? आप ऊपर तो log x रहेगा, आप tan x को डिनोमिनेटर में ले जाओ. तो दैट मीन्स ये क्या बनेगा? माइनस टू लिमिट log x डिवाइडेड बाई वन बाई tan x क्या बन जाएगा? cot x. वन बाई cot x क्या बन जाएगा? tan x. सो दैट मीन्स tan x है तो वन बाई cot x लिख दिया. अब ये क्या बना? लिमिट एक्स, लिमिट ऑफ लॉग एक्स बाय कॉट एक्स एज एक्सटेंड्स टू जीरो. तो लॉग एक्स एज एक्सटेंड्स टू जीरो इज इन्फिनिटी, कॉट एक्स एज एक्सटेंड्स टू जीरो इज ऑल्सो इन्फिनिटी. तो फिर से ये क्या बना? इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी फॉर्म. नाउ यू विल अप्लाई लॉपिटल रूल. लिखा भी है, अब अप्लाई करेंगे हम लॉपिटल रूल. तो लॉपिटल रूल से क्या होगा? न्यूमरेटर की डिफ्रेंसिएशन एंड डिनोमिनेटर की सेपरेट डिफरेंशिएशन और लिमिट एक्सटेंड्स टू जीरो. तो ये दोनों वैल्यूज इक्वल है लिमिट की. सो माइनस टू लिमिट लॉग एक्स बाय कॉट एक्स एज एक्स अप्रोचेज जीरो बाय लॉपिटल रूल इट इज इक्वल टू माइनस टू लिमिट लॉग एक्स की डिफरेंशिएशन वन बाय एक्स डिवाइडेड बाय कॉट एक्स की डिफरेंशिएशन माइनस कोसेकेंट स्क्वायर एक्स. तो हम अब हमने इसको ओपन कर दिया, तो ये बना टू टाइम्स लिमिट साइन स्क्वायर एक्स बाय एक्स एक्स एक्सटेंड्स टू जीरो. अब आप सेपरेट कर दो, साइन एक्स बाय एक्स एक कंबाइन कर दो और साइन एक्स साथ में. सो टू लिमिट एक्सटेंड्स टू जीरो साइन एक्स बाय एक्स इंटू साइन एक्स. अब हमें पता है साइन एक्स बाय एक्स एज एक्सटेंड्स टू जीरो की लिमिट क्या है? वन. और साइन एक्स एज एक्स अप्रोच जीरो इज जीरो. तो क्या आंसर आया? जीरो. सो लिमिट ऑफ लॉग वाई एज एक्स अप्रोचेज जीरो इज जीरो. तो अब फिर से अभी जो हमने थ्योरी करी है पिछले पेज पे, आप क्या करोगे? अब लिमिट और लॉग को इंटरचेंज किया, तो दिस इज इक्वल टू लॉग लिमिट ऑफ वाई एज एक्स अप्रोचेज जीरो. इट इज इक्वल टू जीरो. दिस इंप्लाइज लिमिट ऑफ वाई एज एक्स अप्रोचेज जीरो क्या है? ई टू द पावर जीरो. दैट मीन्स ई टू द पावर जीरो क्या होता है? वन. तो y की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करी, y क्या था? 1 बाई एक्स स्क्वायर टेन एक्स. तो लिमिट ऑफ 1 बाई एक्स स्क्वायर टू दी पावर टेन एक्स एज x अप्रोचेज 0 इज इक्वल टू e टू दी पावर 0 विच इज 1.
Is it clear? I hope you have understood the question. Please solve it down at your registers. रीड करने से नहीं समझ में आएगा, यू हैव टू सॉल्व इट. आई एम ऑल्सो सॉल्विंग इट, यू हैव टू सॉल्व इट साइमल्टेनियसली. देन नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन इज इवेल्यूएट लिमिट ऑफ टैन ऑफ पाई बाय फोर प्लस एक्स टू द पावर होल टू द पावर वन बाय एक्स एज एक्स अप्रोचेस जीरो. अब पहले तो हम ये ऑब्जर्व करेंगे ये किस तरह की फॉर्म है. सो अब टेन ऑफ पाई बाय फोर प्लस एक्स एज एक्स अप्रोचेज जीरो क्या बनेगा, इट अप्रोचेज टेन पाई बाय फोर दैट इज वन. वन बाय एक्स एज एक्स अप्रोचेज जीरो इज इन्फिनिटी. तो इट दिस इज ऑफ दिस लिमिट इज ऑफ द फॉर्म वन टू द पावर इन्फिनिटी. तो ये इनडिटर्मिनेंट फॉर्म है. एंड वन टू द पावर इन्फिनिटी को हम कैसे सॉल्व करते हैं, बाय दिस प्रीवियस थ्योरी दैट वी हैव डिस्कस्ड. हम क्या करेंगे, हम y कंसिडर करेंगे. y क्या है, क्या कंसिडर करोगे, y इज इक्वल टू टेन पाई बाय फोर प्लस एक्स टू द पावर वन बाय एक्स. अब आप क्या करोगे, टेक log ऑन बोथ द साइड्स. log y इज इक्वल टू log टेन पाई बाय फोर प्लस एक्स होल टू द पावर वन बाय एक्स. फिर से log की प्रॉपर्टी क्या होगा, वन बाय एक्स विल कम इन द फ्रंट ऑफ log. तो log y इट इज इक्वल टू वन बाय एक्स log tan of pi by 4 plus x. अब आप क्या करोगे, taking limit on both the sides as x approaches 0. तो limit of log y as x approaches 0, it is equal to limit of x approaches 0 log of tan pi by 4 plus x into 1 by x. राइट अब ये कौन सा फॉर्म है, अब आप देखो लिमिट x टेंस टू 0 जब लिया तो ऊपर log tan pi by 4 plus x कहाँ जा रहा है, 1 को, log 1 को. log of tan pi by 4 plus x will go to log 1, log 1 is 0. And नीचे denominator में कहाँ जा रहा है, x, x as x approaches 0, 0 पे. तो that means अगर आप देखो ये directly अब आपका क्या बन गया, 0 by 0 form. आप देख रहे हो ना, क्योंकि divide by x हो रहा है तो इसको ऐसे लिख सकते हैं whole denominator to the x. So it becomes 0 by 0 form directly. तो इस ये जीरो इंटू इन्फिनिटी फॉर्म नहीं बना, ये डायरेक्ट, क्योंकि जीरो इंटू इन्फिनिटी फॉर्म बनता तो भी तो आप इसको जीरो बाय जीरो या इन्फिनिटी इन्फिनिटी में यू विल रिड्यूस, बट नाउ इट हैज़ बिकम डायरेक्टली जीरो बाय जीरो फॉर्म. राइट, सो नाउ जीरो बाय जीरो फॉर्म को कैसे करते हैं, वी विल अप्लाई एल हॉस्पिटल रूल दैट इज लॉपिटल रूल. सो नाउ वॉट यू विल डू, न्यूमरेटर की डिफ्रेंसिएशन, डिनोमिनेटर की डिफ्रेंसिएशन और लिमिट एक्सटेंड्स टू जीरो. सो दिस इज इक्वल टू लिमिट, अब log tan pi by 4 plus x की डिफरेंशिएशन क्या है, 1 upon tan pi by 4 plus x into secant square pi by 4 plus x divided by x की डिफरेंशिएशन 1 divided by 1 और लिमिट क्या ले ली, x tends to 0 which is equal to, अब आपने ये tan और secant square को sin और cos में रिड्यूस किया तो ये क्या बना, लिमिट 1 upon साइन पाई बाय फोर प्लस एक्स इंटू कॉस पाई बाय फोर प्लस एक्स एज एक्स अप्रोचेस जीरो. तो अब हमने, क्योंकि आपको पता है जब साइन एक्स कॉस एक्स आते हैं तो हम क्या करते हैं, टू से ऊपर नीचे यू विल मल्टीप्लाई बाय न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर और इसको साइन टू एक्स का फॉर्मूला, साइन टू एक्स इज टू साइन एक्स कॉस एक्स. तो नेक्स्ट स्टेप में हमने लिमिट एक्स टेंस टू जीरो टू अपॉन टू इंटू साइन पाई बाय फोर प्लस एक्स कॉस पाई बाय फोर प्लस एक्स. This is equal to limit x tends to 0, 2 divided by, अब 2 sin x cos x का क्या फॉर्मूला था, sin 2x, तो ये क्या बने, sin 2 into pi by 4 plus x, which is equal to limit x tends to 0, 2 divided by sin, अब sin 2 into pi by 4 plus x को कैसे लिख सकते हैं, sin pi by 2 plus 2x. And sin pi by 2 plus 2x क्या होता है, अगर आप प्लॉट करो ग्राफ
तो ये कौन से क्वाड्रेंट में चला गया? सेकंड क्वाड्रेंट में चला गया, तो इट इज कॉस टू एक्स. तो लिमिट एक्स टेंस टू जीरो टू बाई कॉस टू एक्स. और एक्स टेंस टू जीरो जब लिमिट ली तो कॉस टू एक्स कहाँ जाएगा? वन पे, और ऊपर टू है तो ये क्या बन गया? टू. तो लिमिट क्या है इसकी? टू. सो लिमिट ऑफ लॉग वाई एज एक्स अप्रोचेज जीरो इज टू. अब आप कैसे लिखोगे इसको? लॉग ऑफ लिमिट एक्स टेंस टू जीरो वाई, इट इज इक्वल टू टू. तो लिमिट ऑफ वाई एज एक्स अप्रोचेज जीरो क्या बनी? इट इज ई टू द पावर टू ई स्क्वायर. सो दैट मीन्स वाई की वैल्यू सब्सटीट्यूट करी तो लिमिट ऑफ टेन ऑफ पाई बाय फोर प्लस एक्स टू द पावर होल वन बाय एक्स एज एक्स अप्रोचेज जीरो इज ई स्क्वायर ई टू द पावर टू. दिस इज योर आंसर ऑफ द लिमिट. क्लियर? प्लीज सॉल्व, आई एम रिपीटिंग, प्लीज सॉल्व द क्वेश्चन. नेक्स्ट क्वेश्चन इज लिमिट ऑफ टेन एक्स टू द पावर टेन टू एक्स एज एक्स अप्रोचेस पाई बाय फोर. लिमिट ऑफ टेन एक्स टू द पावर टेन टू एक्स एज एक्स अप्रोचेस पाई बाय फोर. अब पहले फिर से देखते हैं व्हाट टाइप ऑफ फॉर्म इट इज. टेन एक्स एज एक्स अप्रोचेस पाई बाय फोर इज वन. टेन टू एक्स एज एक्स अप्रोचेस पाई बाय फोर विल बी टेन 2 into pi by 4, that is tan pi by 2, which is infinity. So, ये limit की form क्या हुई? 1 to the power infinity. Right? So, how do we solve this? Again, this in this indeterminate, आप क्या करोगे? Y को choose करोगे. Y is equal to tan x to the power tan 2x. y is equal to tan x to the power tan 2x. This implies now what you will do, take log on both the sides. So log y kya hua? Log y it is equal to log tan x to the power tan 2x. And phir se log ki property kya hoti hai? Log of a to the power b, it is b log a. So that means yahan pe kya banega? Tan x tan 2x log tan x. So log y kya hua? It is equal to tan 2x log tan x. Now you will take limit x tends to pi by 4 on both the sides. So limit log y as x approaches pi by 4, it is equal to limit tan 2x log tan x as x approaches pi by 4. अब ये क्या फॉर्म है? अगर आप देखो, this becomes, please write it down, this you can note, tan 2x as x approaches pi by 4 is infinity, log tan x as x approaches pi by 4 is log 1, which is 0. So can you see, this is 0 into infinity form. Please check, this is 0 into infinity form.
So whenever you have 0 into infinity form, we will try to reduce it in either 0 by 0 form or infinity by infinity form. तो फिर से अब आप क्या करोगे, log tan x आप न्यूमरेटर में रहने दोगे, tan 2x को क्या लिख दोगे, 1 by cot 2x. तो क्या बना, दिस इज इक्वल टू लिमिट log tan x डिवाइडेड by cot 2x as x approaches pi by 4. So now this becomes, अब क्या फॉर्म बना ये चेक करो, log tan x as x approaches pi by 4, it is log 1 which is 0, and cot 2x as x approaches pi by 4, it is cot pi by 2 which is 0. So it becomes 0 by 0 form. Right, so now we will apply L'Hopital rule. So this becomes limit of numerator ki differentiation 1 by tan x, matlab log tan x ki differentiation 1 by tan x into secant square x divided by cot 2x ki differentiation kya hogi, minus cosecant square 2x into 2. So and limit x tends to pi by 4 liya dono ko divide karke. तो क्या बना, लिमिट x टेंस टू पाई बाय 4, 1 बाय टेन एक्स सीकेंट स्क्वायर एक्स डिवाइडेड बाय माइनस 2 कॉस सीकेंट स्क्वायर 2x. अब आप सीकेंट स्क्वायर एक्स और को सीकेंट स्क्वायर एक्स को साइन और कॉस की फॉर्म में ओपन करो. सो नाउ दिस कैलकुलेशन यू विल डू, सो आई अराइव एट दिस पॉइंट, दैट इज द नेक्स्ट स्टेप, आई ओपन दिस, सो यू गेट लिमिट ऑफ साइन स्क्वायर 2x डिवाइडेड बाय माइनस 2 साइन एक्स कॉस एक्स. ये सॉल्व सिंप्लीफाई करो, सीकेंट स्क्वायर एक्स और को सीकेंट स्क्वायर एक्स को साइन एक्स और कॉस एक्स की फॉर्म में ओपन करो एंड यू गेट लिमिट साइन स्क्वायर 2x डिवाइड बाय माइनस 2 साइन एक्स कॉस एक्स एज एक्स अप्रोचेस पाई बाय 4. अब आप क्या करोगे, अब माइनस 1/2 आप कॉमन ले लो, तो क्या बचा, साइन स्क्वायर 2x डिवाइडेड बाय साइन एक्स कॉस एक्स और इसकी लिमिट एज एक्स अप्रोचेस पाई बाय 4. फिर से अभी हमने डिस्कस किया था, जब भी साइन एक्स कॉस एक्स आता है तो आप क्या करते हो, इसको साइन 2x में कन्वर्ट करोगे, और ऊपर भी देखो साइन स्क्वायर 2x है तो नीचे भी कन्वर्ट करते हैं, तो आप 2 से डिनोमिनेटर और न्यूमिनेटर में मल्टीप्लाई करोगे. तो ये क्या बना जब आपने किया, तो ये बना माइनस 1/2 लिमिट 2 साइन स्क्वायर 2x डिवाइडेड बाय साइन 2x एज x अप्रोचेस पाई बाय 4. तो ये साइन 2x और साइन स्क्वायर 2x में साइन 2x एक कैंसिल हो गया, तो बना माइनस लिमिट साइन 2x एज x अप्रोचेस पाई बाय 4. तो ये लिमिट लेने पे क्या बन रहा है, साइन ऑफ 2x एज x अप्रोचेस पाई बाय 4 इज 1, तो माइनस 1 क्योंकि माइनस 1 ऑलरेडी लिमिट से पहले है. So this becomes minus 1. So limit of log y as x approaches pi by 4 is minus 1. अब आप इसको कैसे rewrite करोगे, log of limit y as x approaches pi by 4 is minus 1. So that means limit of y as x approaches pi by 4 किसके equal है, e to the power minus 1 के. तो y की value substitute करी, limit tan x to the power tan 2x as x approaches pi by 4 is e minus 1, that is 1 by. So this is your solution. That is 1 by is the limit. Now let us come to the next question. Next question is evaluate limit of the function a1 to the power x plus a2 to the power x plus a3 to the power x plus so on an to the power x divided by n whole to the power 1 by x as x approaches 0. तो पहले तो फिर से अब हम देखेंगे what type of form it is. तो a1 to the power x plus a2 to the power x plus an to the power x as x approaches 0, ये कहाँ जा रहा है, इट विल गो टू, अब ए वन टू द पावर 0 हो गया तो 1, एनीथिंग टू द पावर 0 इज 1, तो 1 प्लस 1 प्लस 1
How many times 1 is added in the numerator? a1 to the power 0 plus a2 to the power 0 plus a3 to the power 0 plus a4 to the power 0 plus so on an to the power 0. तो कितनी बारी 1 बना? n times. तो n divided by n क्या आया? 1. और 1 by x as x approaches 0 क्या है? Infinity. तो आप देख रहे हो, it is of the type 1 to the power infinity. So please first try to understand this. This limit is of the type 1 to the power infinity. अब हम क्या करेंगे? हम like above questions हम solve करेंगे. y को क्या लिया आपने? a1 to the power x plus a2 to the power x plus so on an to the power x divided by n whole to the power 1 by x. This implies log y क्या बना? Log y, taking log on both the sides, so log y is, फिर से direct भी लिख सकते हो आप, it वैसे log y is equal to log of a1 to the power x plus a2 to the power x plus an to the power x divided by n whole to the power 1 by x. फिर हम property लगाएंगे log की, तो 1 by x क्या होगा? It will come in front of log. So log y it is equal to 1 by x into log a1 to the power x plus a2 to the power x plus an to the power x divided by n. So log y it is equal to 1 by x into, अब log of a by b की property लगाई, log of a1 to the power x plus a2 to the power x plus an to the power x minus log n. Now take limit on both the sides. So limit x tends to 0 log y, it is equal to limit x tends to 0 log of a1 to the power x plus a2 to the power x plus an to the power x minus log n divided by x. तो अब ये क्या फॉर्म बना? फिर से आप देखो न्यूमरेटर क्या बना, log of a1 to the power x plus a2 to the power x plus an to the power x क्या बना as x tends to 0? a1 to the power 0 plus a2 to the power 0 plus a3 to the power 0 and so on an to the power 0. तो ये 1 plus 1 plus 1 कितने टाइम्स? n टाइम्स. तो log n minus log n इन द न्यूमरेटर क्या बना? 0. और x डिनोमिनेटर में एज x अप्रोच 0 इज 0. तो आप देख रहे हो ये बना आपका 0 by 0 फॉर्म. तो अब हम क्या करेंगे 0 by 0 फॉर्म में? यू विल अप्लाई, यहाँ दोबारा से आप लिख सकते हो इन द ब्रैकेट लॉपिटल रूल. तो अब आप न्यूमरेटर की डिफ्रेंसिएशन करोगे, डिनोमिनेटर की डिफ्रेंसिएशन करोगे, लिमिट एक्सटेंड्स टू 0 लोगे. सो दिस इज इक्वल टू लिमिट एक्सटेंड्स टू 0. अब न्यूमरेटर की डिफ्रेंसिएशन क्या है? लॉग ऑफ a1x प्लस a2x प्लस an टू द पावर x की डिफ्रेंसिएशन. ये क्या होगी? 1 बाय a1 टू द पावर x प्लस a2 टू द पावर x प्लस सो ऑन an टू द पावर x. फिर से इन टू a1 टू द पावर x की डिफ्रेंसिएशन क्या है? a1 टू द पावर x लॉग a1 प्लस a2 टू द पावर x log a2 प्लस सो ऑन an टू द पावर x log an माइनस log n की डिफ्रेंसिएशन 0 डिवाइडेड बाय x की डिफ्रेंसिएशन 1. सो यू आर लेफ्ट विद, व्हेन यू टेक द लिमिट एक्सटेंड्स टू 0, तो क्या है आपका? जो भी a1 की पावर्स हैं, a1 टू द पावर x, a2 टू द पावर x, an टू द पावर x, सब एक्सटेंड्स टू 0 पे 1 बनेंगे. तो क्या बचा आपके पास? log of a1 plus log of a2 plus log of a3 plus log an divided by नीचे 1 plus 1 plus 1 कितने टाइम्स है? ये n टाइम्स. तो आपका आंसर क्या बना? इट इज इक्वल टू लिमिट क्या बनी? 1 बाय n इंटू log a1 प्लस log a2 प्लस log a3 प्लस सो ऑन log an. दिस इम्प्लाइज लिमिट ऑफ log y एज x अप्रोचेज 0, इट इज इक्वल टू 1 बाय n into log a1 plus log a2 plus so on log an. अब फिर से आप क्या करोगे? क्या स्टेप होता है? log और लिमिट को इंटरचेंज किया, तो log of लिमिट of y as x approaches 0 it is equal to 1 by n. अब हमें फिर से प्रॉपर्टी पता है, log of a plus log of b क्या होता है? log ab. तो आप देखो ना, ताकि दोनों तरफ log आपका कैंसिल हो जाएगा, तो आपने क्या किया? log a1 into a2 up to so on an. तो अब log of, फिर से हमने लॉग की प्रॉपर्टी अप्लाई की, लॉग ऑफ लिमिट वाई एज एक्स अप्रोचेज